कि जिस समय लड़का चंद्रहास उस बगीचे में सो जाता है, घुमाड़ी आता है, कह रहे कौन है परदेशी? गहरी नींद में सुत्या था, जगा दिया। लड़का बैठा होकर रोन लगा। रोए क्यों है? के माड़ी जुल्म कर दिए। भाई के जुल्म कर दिए? भाई मेरा सपना खराब हो गया। सपना के सपना था कि राजा दीवान की लड़की के साथ मेरी शादी होगी। कैसे? सपना महान मने घर घाट काम ते खो गया। सपना बेई महान मने, सपना बेई महान मने घर घाट काम ते खो गया। जवान की बेटी बाहर मदन की सियात ब्याह हो गया। सपना बेई महान मने घर घाट काम ते खो गया। जवान की बेटी बाहर मदन की सियात ब्याह हो गया। सपना बेई महान मने घर घाट काम ते खो गया। जवान की बेटी बाहर मदन की सियात ब्याह हो गया। पकड़ के लेंगे उल्टी मस्त चढ़ाई। बियाबान में रहते सत्य याद करे रघुराई। मैं शिव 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 रटन लाग गया देगे राम दिखाई। शिव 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 रटन लाग गया देगे राम दिखाई। पहलम में बियो ब्याह विसिया गया। पहलम में बियो ब्याह विसिया गया। इस जान पर झगड़े छो गया। अरे जान की बेटी रे बाहर मदन की विसिया हो गया। आर्यन दांगड़ 100 रुपए से सम्मान। बड़ा बड़ा आशीर्वाद, बड़ा नाम कमाओ। बहुत बहुत धन्यवाद भाई। जय भगवान। खोरडा गांव से हमारे बहुत ही घनिष्ठ मित्र हैं, ठेकेदार साहब हैं, ये भी 500 रुपए से सम्मान करते हैं भाई। जय भगवान का बड़ा बड़ा धन्यवाद। कैसे? सर के ऊपर मोड़ मेरे बस करना बाकी रह गया। कुछ तो पेटा भर गया था, कुछ भरना बाकी रह गया। ये दिल आगे मरते मरते मरना बाकी रह गया। ये दिल आगे मरते मरते मरना बाकी रह गया। नू बन गीते सपना, नू की नू बन गीते सपना। यो बीच पे घन के वो क्या वो देवान की बेटी रवान बदल गई सिया तेरा हो गया। हमने तो प्यार किया है ओ बाबू।
रामदास गांव से 100 रुपए से और सम्मान, बार बार धन्यवाद। 200 रुपए मेरे चाचा जी अनिल पंत साहब नौसुआ गांव से 200 रुपए से आशीर्वाद देते हैं, बार बार धन्यवाद। भाई छोटे बच्चे हैं, हमारे भतीजे हैं आर्यन दांगड़, 200 रुपए से सम्मान, बड़ा बड़ा धन्यवाद। कैसे खीर खाने मिले जा, शक्कर वर्ती राजा हो जा, सकल जहान में फेरे जा। सपने के मायम की सवारी तक दर्ण का जा, सपने में ब्याह हो जाता मौत के मुंह में गल जा, सपने में ब्याह हो जाता मौत के मुंह में गल जा। उसकी न्यू बन गई तय सपना, न्यू बन गई तय सपना। इस जान पर झगड़े छो क्या, दीवान की बेटी बहन मदन इस याद ब्याह हो गया। सपना बेईमान बने घर का काम हो गया, दीवान की बेटी बहन मदन की याद ब्याह हो गया। अरे अंदर से कोई बाहर ना जा सके, बाहर से कोई अंदर ना आ सके। और सोचो कभी ऐसा हो तो क्या हो, सोचो कभी ऐसा हो तो क्या हो। और हम तुम एक कमरे में बंद हो, और चाबी खो जाए, फिर नैनों की भूल भुलैया में वो भी हम तुम एक कमरे में बंद हो, और चाबी खो जाए। गौतम गल्या धोखा हो गया, नदी पनाड़ गया था। दुर्योधन गल्या धोखा हो गया, दौलत खान गया था। अर्जुन गल्या धोखा हो गया, भोलू सान गया था। ये राम लिखी चिट्ठी में पहले जान गया था, ये राम लिखी चिट्ठी में पहले जान गया था। धरते का मुंह पाट्या को ना, धरते का मुंह पाट्या को ना।